नमस्कार। एक बार की बात है, एक व्यक्ति अपने गुरु के पास गया। उसने कहा, गुरुजी, हम अपने पड़ोसी से काफ़ी परेशान थे, तो हम जाके उसको उल्टा सीधा अपशब्द कह दिए हैं। अब हमें जो है बहुत पछतावा हो रहा है। तो अपने बोले हुए शब्दों को वापस कैसे लिया जाए, कोई उपाय बताइए। गुरुजी थोड़ा विचार किए और फिर कहा कि आप ये एक कटोरी अनाज जो है इस खेत में जाके गेहूं का एक कटोरी अनाज बो के आइए। जब उस व्यक्ति ने उनके गुरु के आदेश का पालन किया और खेत में जाके पूरा एक कटोरी अनाज बो दिया। फिर थोड़ी देर पश्चात गुरुजी कहे कि अब जाके वही अनाज उठा के ले आओ। तो शेष से बहुत अचंभित हुआ। उसने कहा कि अरे गुरुजी, बोया हुआ अनाज धरती में तो मिल गया, अब उसको खोजना बड़ी मुश्किल हो जाएगा, वो नहीं मिल सकता, वापस कैसे आ सकता है। तभी गुरुजी ने कहा कि बोले गए वचन और बोया गया अनाज कभी वापस नहीं आता। इसीलिए मुंह से जो भी शब्द निकालें बहुत सोच समझ कर बोलें, क्योंकि बोले गए शब्द कभी वापस नहीं आते। इसीलिए हमें अपने बोलने पर बहुत ही संयम रखना चाहिए। हमेशा सोच समझ कर और मीठे वचन ही बोलना चाहिए, क्योंकि जैसा हम बोलते हैं वैसा ही हम बोते हैं। जैसे हम किसी ज़मीन में कोई बीज बोते हैं तो वैसा ही अनाज खेती देती है हमें। इसी तरह बोले गए शब्द किसी व्यक्ति के मन भूमि पर बोए जाते हैं। अपना भाव उसके मन में अंकुरित होता है, जिससे कि उस व्यक्ति के मन में भी हमारे प्रति वैसा ही भाव उत्सर्जित होगा और वैसा ही व्यवहार करेगा। तो शब्द हमारे भावों को प्रकट करने के लिए एक बहुत ही अच्छा साधन है, लेकिन इस साधन का सदुपयोग किया जाए और हमारे भावों को अच्छी प्रकार प्रकट करने के लिए सोच समझकर और अच्छे मीठे वचन ही बोलना चाहिए। यह सब सुनकर वह व्यक्ति बहुत ही अपने आप बहुत ही प्रसन्न हुआ और उसने गांठ बांध ली कि मैं कभी भी जब भी बोलूँगा सोच समझकर, और जब भी क्रोध आएगा तो मैं मौन हो जाऊँगा, क्योंकि क्रोध का स्वभाव है सबसे पहले हम लोगों के मुंह से अपशब्दों को निकालना। जैसे ही हम क्रोधित होते हैं हम बिना सोचे समझे बोलने लगते हैं, और क्रोध में अनाप शनाप बोलने के पश्चात हमें बहुत ग्लानि होती है कि हमने यह क्या कह दिया। उसके पश्चात हम अपने शब्दों को वापस नहीं ले सकते। इसीलिए जब भी हमें क्रोध आए तो हमें मौन हो जाना चाहिए, जिससे हम ना तो बोलेंगे ना तो विवाद ज़्यादा खड़ा होगा। तो इन्हीं शब्दों के साथ विराम। नमस्कार।